बहुत समय पहले एक जंगल सूखे से जूझ रहा था। सारे जानवर परेशान थे, पानी नहीं था। एक छोटी चिड़िया रोज दूर जाकर एक बूंद पानी लाती थी। बाकी जानवर हंसते, इतने से क्या होगा। पर एक हाथी उसकी कोशिश देखता रहा। वो चुपचाप उसके पीछे चल पड़ा। चिड़िया उसे एक छुपे हुए झरने तक ले गई। हाथी ने वहां से पूरे जंगल में पानी पहुंचा दिया। आज भी वो झरना बहता है, क्योंकि किसी ने एक बूंद से शुरुआत की थी।